ज़्यादा पानी नहीं आएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की मेरी तबीयत से ठीक है, खैर खैरियत है। तो तुम देखो इस यूट्यूब चैनल फरूक सराइकी व्लॉग। तो मैं फरूकाबाद दोस्तों इन टाइम मैं लैया हेड तो मौजूद हाँ कि लैया हेड की सिचुएशन तुम्हारे सामने है पई। पानी रिपोर्ट के मुताबिक 4.5 लाख क्यूसेक जरा इन टाइम गुजरता पे है पिया कि उस तो बाद जरा बिया पानी आता पे 7 लाख क्यूसेक। उनका मजीद जरा खतरा था पुलिस देखें खड़े कि उनका ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा खतरा है पे, क्योंकि तुम देखो पानी कितनी रफ्तार में गुजरता पे तो 4.5 लाख है पिया। तो जिस टाइम 7.5 लाख आया उन टाइम लैया को कितना नुकसान दे सकते हैं। तो भी मेरे जो दोस्त हैं पे मेरे को कॉमेंट की पाए मेरी वीडियोज़ के अंदर वो पूछते पे कि राजन शाह के अंदर पानी की क्या पोजीशन है। कि राजन शाह की साइड उत्ते सैलाब तो है, लेकिन वो जो साइड हैं पिया थोड़े ऊँचे हैं पिया उस साइड के उत्ते जो कच्चे थे इलाके उन्हें तो पानी है कि मतलब मजीद जो उच्चे जो ज़्यादा आबाद उन साइड हाल इतना पानी छानी कहने की वजह है कि पानी जो साढ़ा लिया है पिया वो जगह थी मैंने तो पानी की पोजीशन लोग दिखाने पे टाइम लिया है तो पानी की ये पोजीशन है। सैलाब के नाल हैड के उत्ते पानी की मौजूदा सूरत हाल को देख के थोड़ी सियासी गर्मा गर्मी है पी कि माहर इजाज इजलाना साहबादन के मैं अपना कोर्स दमन शाह बचावा तो शाहबुद्दीन खान साहबादन की मैं अपना इधर थोड़ा पिछला बैल थी मैं ये बचावा करोड़ वाली समझ दरे चाहो तो दिया दरे सटो इन मतलब यार पानी अल्लाह ताला तरफ है पिया तो दूजा सियासा गर्मो गर्मी है पी कि सियासी लेवल के आवाम के काम का नुकसान करना चाहिए। तो नाल भाई अपडेट करें वजूँ फसल देखो गन्ना गन्ना जिस ट्रेन तो खुद को पता होता है कि 10-12 फुट का गन्ना थी। देखो इन टाइम गन्ना कितने तक पहुँचा हुआ है। गन्ना बिल्कुल ही पानी से डूब चुका है कि फसलों का कितना नुकसान थी चुके हैं। तिल्ली है भाई तिल्ली ही मुकम्मल तौर पर डूब चुकी है भाई बिल्कुल। तो नाल चलूँ तो फसलों का ही इंतहा का नुकसान थी गया लैया के अंदर। बिल्कुल लैया के अंदर मेन फसल होने गन्ने की पानी ने वो भी ख़त्म कर दिते। तो दोस्तों मैं इन साइड तुसा देखो ये जे थोक नज़र आते पैन ये तिल्ली है पई तिल्ली पानी आए उन्हें कप के रखी उन्होंने बगैर गड्ढे वगैरह बड़े हुए हैं तो वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ही ज़ायद थी चुके पानी नाल बिया सामने देखो गन्ने की फसल खड़ी है वो ही पानी अंदर मुकम्मल देखो डुबाने वाली है पई। दोस्तों ये पानी थोक बिल्कुल लैया हेड से मौजूद हाँ तो पहुँचने वाले लैया हेड के उत्ते कि पानी कितनी रफ्तार गुजरता पे किमें गुजरता पे कितना गुजरता पे सारी अपडेट इन वीडियो के अंदर मैं थोड़ा जहाँ मजीद थोड़ा स्केच दिखा दूँ। ये फिलहाल ये पोजीशन है भी लैया हेड के नज़दीक लेकिन दोस्तों लैया हेड के नज़दीक फिलहाल पानी की ये सिचुएशन है भी हूँ जुल के उत्ते मुकम्मल तौर पर वीडियो स्केच बनानी है और दसानी है वीडियोज़ अंदर पानी कितना गुजरता पे और मजीद पानी भी कितना आता पे मौजूद हाँ बंद के नाल बिल्कुल बंद ही रिपेयरिंग थी गई है तो पानी का बहुत ही बड़ा रेला लैया के अंदर गुजरता पे कि इस साइड को पानी लिया पिया हूँ जुले पे मेन पुल के उत्ते कि जितों पानी मेन गुजरता पे बंद के नाल पोजीशन है पी लैया के अंदर लैया के नाल बंद नाल पानी की पोजीशन है पई और जुले पे लैया के जो मेन हेड है पिया पुल के उत्ते उत्थे भी रहती कि पानी की क्या सिचुएशन है पई। तो दोस्तों नाल तो दसन चलूँ बंद की मुकम्मल रिपेयरिंग थी गई है ब्लैड वगैरह मारे देखो बंद बिल्कुल ही फिट थी आप है बाकी अल्लाह खैर करे इंशाअल्लाह।